दोस्तों ये 32 इंच का एलईडी और बंद कंडीशन में आया अपने पास ये ठीक होने के लिए। और मैंने इसको खोल के अब सारे उसके वोल्टेज वगैरह चेक किए, तो इसमें पावर सप्लाई ओके है, पावर सप्लाई में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसमें रेड लाइट नहीं आ रही है। अब मैंने चेक किया तो यहाँ पे देखिए, ये जो है यहाँ पे 5 वोल्ट की जो आईसी है 6 पिन वाली, वो ख़राब है। थोड़ा नज़दीक से दिखाऊँ मैं आपको, देखिए जली हुई दिख रही होगी आपको, ये देखिए, है ना, बुरी तरह से जल चुकी है। तो इस वजह से ये एलईडी जो है बंद है, स्टैंड बाई में था। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, इसकी जगह दूसरी आईसी लगाएंगे। अगर इसके ट्रैक सही हुए नीचे के या जंपर हो सके तो इसे आईसी लगा देंगे। और अगर पॉसिबल नहीं हुआ, यदि अगर इसके नीचे के ट्रैक जल गए हैं और आईसी नहीं लग सकी, तो इसमें अपन छोटा मॉड्यूल लगा के इसे सही कर लेंगे। और या फिर आईसी पहले कोशिश करेंगे, आईसी लगाएंगे इसकी। और इस आईसी लगाने से क्या होगा, इसमें 5 वोल्ट की सप्लाई जनरेट होगी। तो 5 वोल्ट की सप्लाई होगी तो फिर उसके बाद में 3.3, 1.8 और 1.2 ये सारी सप्लाई 5 वोल्ट के बाद बनेगी। तो जब तक ये 5 वोल्ट नहीं बनेंगे तब तक रेड लाइट भी नहीं आएगी और ना ये एलईडी चलेगा। तो करिए, चलिए इसको सबसे पहले आईसी को करते हैं रिप्लेस, और इसके बाद में देखते हैं आगे और क्या समस्या है। चलिए दोस्तों, इस पर थोड़ा सा पेस्ट लगा लेते हैं आईसी के ऊपर, ताकि आसानी से निकल जाए आईसी है जो जली हुई है। जल तो पूरी गई है, कोयला हो गया। ये देखिए पेस्ट ये वाला लगाया मैंने। और अब इसे एसएमडी की सहायता से आईसी को निकाल लेते हैं। अभी दोस्तों थोड़ा सर्दी का टाइम है, तो आईसी निकलने में थोड़ी दिक्कत आएगी, क्योंकि शोल्डर मेल्ट होने में थोड़ा टाइम लग जाता है और एसएमडी भी पूरी प्रॉपर हीट नहीं है। तो दोस्तों आईसी निकालते टाइम थोड़ा सावधानी रखें कि आसपास के कंपोनेंट हवा के प्रेशर से, एयर फ्लो से उड़ नहीं जाए और कोई दूसरे कंपोनेंट डिस्टर्ब नहीं हो जाए। फिर थोड़ा सावधानी से झट से उठा लेना है आईसी पिघलते ही, और थोड़ा तरीके से प्रॉपर हवा वहीं पे देनी है, हीट या एयर, ताकि जिस कंपोनेंट को अपन निकाल रहे हैं। और ये देखो आईसी जो है क्लीन हो गई है बिल्कुल। और आप देखिए ट्रैक जो है वो सारे ट्रैक टूट गए हैं, कोई भी ट्रैक सही नहीं बचा। अब इसमें मॉड्यूल ही लगाना पड़ेगा, ये 5 वोल्ट का मॉड्यूल है। और अब ये इसमें लगाएंगे। आईसी लगाते पर आईसी के ट्रैक टूट गए हैं, तो मॉड्यूल लगाएंगे। अब ये मॉड्यूल की 3 वायर लगा लिए मैंने, और इसे 5 वोल्ट पे सेट करेंगे। वायर थोड़े लंबे रखे मैंने, ताकि इसे थोड़ा दूर कहीं सेट कर सके अपन, कहीं टच नहीं हो इसलिए। दोस्तों अगर ट्रैक टूटे नहीं होते तो उसमें आईसी लग जाती और काम हो जाता अपना, पर ट्रैक आईसी जलने की वजह से नीचे सारी पीसी भी जल गई है कार्ड की, तो ट्रैक तो बचा ही नहीं। मॉड्यूल लगाने से पहले एक बार चेक कर लेते हैं कि शॉर्टिंग तो नहीं है। हो सकता है कोई फिल्टर वगैरह या कोई डायोड शॉर्ट हो, इस वजह से आईसी जली हो। तो आईसी जली है तो कुछ शॉर्टिंग भी हो सकती है, एक बार चेक कर लेते हैं। मीटर को बजर मोड पे कर लिया सेट मैंने। और ये देखिए दोनों तरफ फुल शॉर्टिंग आ रही है। तो ये कैपेसिटर जो है ख़राब है और इस वजह से शॉर्ट बता रही है। तो ये मॉड्यूल बाद में लगाएंगे, पहले इसकी शॉर्टिंग ठीक करेंगे। जो शॉर्ट है कंपोनेंट उसे पहले हटाएंगे, रिमूव करेंगे कार्ड से, और चेक करते हैं क्या शॉर्ट है। दोस्तों इसमें कैपेसिटर जो है, एसएमडी कैपेसिटर, वो शॉर्ट था, इस वजह से ये आईसी जली थी। क्योंकि वोल्टेज ड्रॉप हो गए थे तो आईसी पे लोड पड़ा और इस वजह से आईसी जल गई। तो अब मैंने उसकी जो शॉर्ट कैपेसिटर था उसे रिमूव कर दिया है, और अभी अपन मॉड्यूल लगा सकते हैं इसमें।
कोई दिक्कत नहीं है मॉड्यूल के। ये 3 वायर हैं, इनमें 2 वायर वोल्टेज इन होंगे और एक वायर से वोल्टेज आउट होंगे, और इस मॉड्यूल को अपन 5 वोल्ट पे सेट करेंगे। और ये 12 वोल्ट पे लगा रहा हूँ मैं इनके कनेक्शन, जहाँ 12 वोल्ट की सप्लाई आती है वहाँ पे, और एक सिंगल वायर रहेगा जो जाएगा वो सीधा 5 वोल्ट की कोयल के ऊपर। ये मैंने कोयल पे सोल्ड कर दिया येलो वायर को, और ये मॉड्यूल कंप्लीट। अब इसे एक बार टेस्ट करेंगे। इससे पहले 5 वोल्ट पे जंपर कर दूँ इसका, ताकि ये 5 वोल्ट ही आउट करे, क्योंकि ये मल्टी यूज के लिए आता है। 1.5, 1.8, 3.3, ऐसे 2.5 अलग अलग वोल्ट इसे ले सकते हैं। तो इस पर जंपर करना होगा 5 वोल्ट पे, तभी ये 5 वोल्ट आउट करेगा। ये 5 वोल्ट पे जंपर हो गया। अब ये कंप्लीट है और 5 वोल्ट आउट करने के लिए तैयार रही है। अब इस पे पावर सप्लाई दे देते हैं इससे पहले, और फिर इसके वोल्टेज चेक करेंगे कि एक्चुअल में कितने वोल्ट आउट कर रहा है। जितने वोल्ट की ज़रूरत है अपने उतने ही वोल्ट आउट दे रहा है या कम ज़्यादा है। मीटर को वोल्टेज मोड पे सेट कर लेते हैं, और ये देखिए बिल्कुल 5 वोल्ट आ रहा है, जो कि अपने को 5 की ज़रूरत थी। और एक बार इसके 12 वोल्ट भी चेक कर लेते हैं कि वो कहीं ज़्यादा तो नहीं आ रहे हैं। ये देखिए 12 वोल्ट बिल्कुल सही है, बिल्कुल प्रॉपर 12 वोल्ट आ रहे हैं। और इसका इन्वर्टर वोल्टेज बूस्ट नहीं कर रहा था, एक समस्या और है इसमें। तो अभी मैं इसकी टेस्टिंग के लिए ये अपना जो एलईडी टेस्टर है उसकी सहायता से इसकी बैकलाइटें चलाएंगे। बैकलाइटें ग्लो करेगी एलईडी टेस्टर से, और अपन पिक्चर चेक करेंगे आगे कि आएगी कि नहीं आई। ये देखिए दोस्तों, नो सिग्नल लिखा हुआ दिख रहा है, मतलब एक कार्ड कंप्लीट हो गया, कार्ड ऑन हो गया। और बैकलाइट का जो इन्वर्टर है वो बूस्ट नहीं कर रहा है करंट, तो उसको ठीक अलग करेंगे, अलग वीडियो बनाएंगे उस पर। अभी फ़िलहाल ये चल रहा है, ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। 5 वोल्ट का जो मॉड्यूल लगाया अपन ने वो बिल्कुल सही काम कर रहा है। और ये देखिए सही है, बस इसका वोल्ट इन्वर्टर ठीक करना है, उसको अभी ठीक करते हैं इन्वर्टर को।